फ्रेंड्स, आज अभी हम जा रहे हैं अमोर एक फ्रिज खरीदने के लिए। तो फ्रेंड्स, अभी हम अमोर पहुंच चुके हैं, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं। फ्रेंड्स, जैसे कि आप अमोर का बोर्ड देख रहे हैं, अमोर हाट में है। ये पुलिस थाना है। अमोर का अस्पताल है, जैसे कि आप देख रहे हैं, रेफरल अस्पताल अमोर। फ्रेंड्स, आप जैसे कि देख रहे हैं कि हम अभी अमोर पहुंच चुके हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं, ये सादा इलेक्ट्रॉनिक है जो अमोर में गुड्डू मेडिकल का बगल में है। आज हम आए हैं एक फ्रिज खरीदने के लिए। तो चलते हैं दुकानदार से बात करने के लिए। हैं दीपक जी, आज हमें बताएंगे कि कौन सा फ्रिज का क्या क्या दाम है। तो दीपक जी, आप बताइए, ये वाला फ्रिज का दाम कैसा है? 2 स्टार का इसका दाम पड़ेगा 15,590 रुपया। 188 लीटर का होगा। यहाँ पे फिनांस होता है क्या? नहीं सर, नहीं होता है। ठीक है। ये फ्रिज है LG कंपनी का, 190 लीटर का होगा, 3 स्टार का होगा, स्टैंड वाला होगा। कितना दाम बोले? जैसे कि आप देख रहे हैं, 3 स्टार का होगा। इसका दाम जो 18,500 रुपये है। ठीक है जी। ये स्टैंड के साथ अंदर भी देख लीजिए। दीपक जी, फ्रिज जो है इसमें फास्ट कूलिंग होता है। ठीक है, ये 135 वोल्ट से उठा लेगा फ्रिज। ठीक। जैसे कि आप देख रहे हैं, सादा इलेक्ट्रॉनिक में फ्रिज से भरा हुआ है। तो फाइनली हम आ जाए एक फ्रिज खरीदने के लिए। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on. आप देख रहे हैं, आज हम लोग फ्रिज खरीदने के लिए आए हुए हैं सादा इलेक्ट्रॉनिक नियर गुड्डू मेडिकल। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on
till my shadow turns to sun rays. And on